अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल एसएम कुकिंग सीक्रेट। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, खुश और आबाद होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं बड़े ही मज़ेदार सा जर्दा चाशनी के बगैर। रेसिपी करते हैं स्टार्ट। यहाँ पर मैंने चीनी ली है, 3.5 गिलास मैंने चीनी ली है। आज हम बड़े ही मज़ेदार सा ज़र्दा बनाएंगे। झटपट 10 मिनट में रेडी होने वाला ये ज़र्दा है। ट्राई कीजिएगा, ज़रूर बताइएगा कि आज के ज़बरदस्त सी रेसिपी आपको हमारी कैसी लगी। पैन में मैंने पानी डाला है। जैसे ही वो गर्म होने शुरू हुआ है, आपने उसमें एक बादियान का फूल शामिल करना है और 3 अदद लौंग शामिल करने। ठीक हो गया। जैसे ही पानी में एक जोश आएगा, एक बॉयल आना शुरू हो जाएगा, इसमें मैं डालूँगी चावल। चावल मैंने लिए हैं 4 गिलास और चीनी मैंने ली है 3.5 गिलास। ठीक हो गया। अगर आप मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं, जितने ही चावल हैं उतने ही आपने फिर चीनी की क्वांटिटी रखनी है। हमें मीठा थोड़ा हल्का पसंद है, इसलिए मैंने 4 गिलास चावल और 3.5 गिलास मैंने चीनी के रखे हैं। अपने अकॉर्डिंग तमाम की तमाम चीज़ों को आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली नई रेसिपी आप तक सबसे पहले पहुंचे। यहाँ पर आपने क्या करना है, चावलों को अच्छी तरह से बॉईल आ चुका है और सिर्फ़ आपने यहाँ पर इतने इनको कुक करना है कि थोड़ा सा बस इतनी कसर रहे कि इसकी जो हमने इसको चीनी में जब पकाना है उसमें ये तमाम का तमाम अच्छी तरह से पक जाए। यहाँ पर मैंने क्या किया है कि घी लिया है। आप अपने अकॉर्डिंग देसी घी पसंद करते हैं तो वेल एंड गुड, आपने देसी घी शामिल करना है। ऑयल बिल्कुल ना शामिल कीजिएगा। ज़र्दा हो, गुड़ वाले चावल हो, बिरयानी हो, उसमें घी ही ज़बरदस्त लगता है। यहाँ पर मैंने 1.5 कप भरकर घी का लिया था। 3.5 गिलास मैंने इसमें चीनी के शामिल कर दिए हैं। ठीक है, विदाउट चाशनी हम रेडी करेंगे और इसी तरह से रेसिपी को भी आपने फॉलो करना है और ज़बरदस्त सा जो ज़र्दा है 10 मिनट में रेडी करके मेहमानों के सामने रख देना है। और इंशाल्लाह ताला सारे आपको दुआएं ही देंगे। ये ज़र्दा बहुत ही ज़बरदस्त बनकर रेडी होगा। यहाँ पर आपने इलायची डालनी है, उनका ऊपर से आपने मुंह खोल देना है और 1 गिलास भरकर आपने दूध का शामिल करना है। और ये तब तक कुक करना है जब तक चीनी अच्छी तरह से अंदर डिज़ोल्व ना हो जाए, मेल्ट ना हो जाए। ठीक हो गया। रेसिपी को प्लीज़ पूरा पूरा वॉच किया करें। इससे ये होगा कि आपकी जो रेसिपी है मेरे से भी अच्छी बनकर रेडी होगी। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ भी शेयर करें, अपने फ्रेंड्स और फेलोज़ के साथ भी शेयर करें और ताकि उनकी नॉलेज में भी इजाफ़ा हो कि इस तरह से भी ये रेसिपी बन सकती है। अब यहाँ पर आपने क्या करना है, अपने अकॉर्डिंग फूड कलर आपने इसमें शामिल करना है। अगर आपने येलो कलर का इस तरह से जो मैं बना रही हूँ ज़र्दा नहीं बनाना, कलरफुल बनाना है तो आपने इसमें इस पॉइंट पे आके कलर नहीं शामिल करना। सिर्फ आपने इसमें चावल शामिल कर दीजिएगा। ठीक है। जब आप दम पे जाएंगे फिर आपने तमाम के तमाम जो कलर देने हैं उनको थोड़े थोड़े से चावल लेना और उनको डिफरेंट डिफरेंट कलर दीजिएगा। उसकी रेसिपी भी आपको मेरे चैनल पे इजीली मिल जाएगी। और अब हमने क्या किया है, जो चावल हाफ़ डन से ज़्यादा डन किए थे वो मैं इसमें शामिल करूँगी और बादियान का फूल हम इसमें से निकाल देंगे। अगर अंदर भी रहे तो कोई मसले वाली बात नहीं, निकाल भी देंगे तो कोई ऐसी बात नहीं, क्योंकि उसकी खुशबू ऑलरेडी इसमें जा चुकी है। और इसी तरह से आपने इसको अच्छे से मिक्स करना है और फिर हम इसको कवर करके छोड़ देंगे। ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह ताला ये रेसिपी जो आप चाशनी निकाल के बनाते हैं वो ज़्यादा लंबी है कि ये। ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स पे अपनी राय का इज़हार ज़रूर किया करें। जब मैं आपकी कमेंट्स पढ़ती हूँ मुझे बेहद खुशी होती है, क्योंकि हम सबको एक दूसरे की सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है, ताकि इंशाल्लाह ताला हम सब इसी तरह से कामयाब हों और अल्लाह ताला हम सबको कामयाब भी रखे और सेहत और तंदुरुस्ती के साथ। यहाँ पर अभी भी चावलों में आप देख सकते हैं कि अभी भी वो चीनी की हल्की हल्की सी थोड़ा थोड़ा सा आपको नज़र आ रहा है कि उसका अभी भी चाशनी है। अभी भी हम इसको थोड़ी देर के लिए दम पर और छोड़ेंगे और फिर अपने जो चावल हैं इसको इंजॉय करेंगे अपने घर वालों के साथ, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ। ट्राई कीजिएगा और ज़रूर बताइएगा। यहाँ पर आप इसकी लुक चेक कर सकते हैं, कलर भी
अल्लाह का शुक्र है बहुत अच्छा है। यहाँ पर जो हमने तीन या 4 दिन पहले मैंने ज़ाफ़रानी केवड़ा एसेंस रेडी किया था, वो हम इसके ऊपर इसी तरह से 2 से 3 चम्मच मैं डालूँगी। इस जो केवड़ा एसेंस है, ज़रूर इसको आपने बनाना है, ट्राई करना है, और इसके बारे में भी आपने मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपनी राय का इज़हार करना है कि मैंने इतना जो महंगा आप बाहर से ज़ाफ़रान ख़रीदते हैं, वही मैंने आपको ज़ाफ़रानी एसेंस घर में मिनटों में बनाकर बताया है। उसका अल्टरनेट होममेड, ना ही इसमें हमने कोई केमिकल डाला था, ना ही कोई ऐसी चीज़ डाली थी। घर में ही हमारा ज़ाफ़रानी जो केवड़ा था बन के रेडी था। यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो ज़र्दा है वो आप टाइम चेक कर सकते हैं, हार्डली 10 से 12 मिनट हुए होंगे, बनकर रेडी है अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पर आपने खूबसूरत सा डिश आउट करना है ताकि खाने वाले को भी और देखने वाले को भी इसकी अट्रैक्ट लगे लुक। यहाँ पर आपने क्या करना है, बादाम और नारियल को इसी तरह से इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दीजिएगा। कोई भी आपके पास नट्स हों, ड्राई फ्रूट्स हों, आपने इसके ऊपर कर देने हैं इस डिश आउट। और यहाँ पर वो टूटी फ्रूटी है जो हमने ख़ुद होममेड रेडी की थी, इसकी रेसिपी भी आपको मेरे चैनल पर इजीली मिल जाएगी। और देखें, जो भी चीज़ हमने बनाई है सारी होममेड घर की मैंने यूज़ की है हमेशा से, अपनी जितनी भी रेसिपीज़ आपको बनाना बताई हैं। तो क्या आप नहीं बना सकते और अपने बच्चों को बना कर दें और उसको स्टोर करें, और अल्हम्दुलिल्लाह आपके बच्चों की सेहत भी सही रहेगी। मैं बार बार आपके बच्चों के बारे में इसलिए कहती हूँ कि वो हमारा फ्यूचर है, इसलिए तमाम की तमाम चीज़ें घर में ही ट्राई कीजिएगा। इंशाल्लाह ताला इसी तरह से मिलेंगे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। खुश रहें, खुश रखिएगा, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।